Are ready for our class? Okay. So in the last class, we have discussed about heat, temperature, isn't that? And now tell me, Prachi or Janul, what is on my screen, beta? Transfer of heat, Okay, good. transfer Correct? of heat, Correct. transfer of heat, Transfer of heat. transfer Yes, of beta. heat. So now we all know we have discussed about different type of temperature, thermometers. So today we learn about transfer of heat. Okay, beta? We all know as water flows from height to the lower portion. No, beta? If we put water from some height, it comes down. Likewise, heat flows from a body at a higher temperature to a body at a lower temperature. So, what will decide the direction of heat flow? Janul? Janul, can you tell me what will decide the direction? Yes, Again? Difference in the temperature. Okay. Difference in the temperature will decide the heat flow. And how does the heat flow? Underline. Note down, beta. Heat flows from a body at a higher temperature to a body at a lower temperature. This is called transfer of heat. Okay. Heat is transferred in three different ways. Note down. These are conduction, convection and radiation. Put it down. Shubhra, can you hear me? yes, sir. Okay, beta. So note down. There are Please do three modes of transfer of heat. There are mode. Ways को mode ही बोलते हैं. MODE. There are three modes of transfer of heat: conduction, convection, and radiation. Okay, beta. Shall we go ahead? Shubhra, keep yourself unmuted. ओके Shubhra का माइक सर, चालू रखो बेटा. Shubhra को यस चालू रखने दो सर, बेटा. जैनुल, आप छोड़ दो. Shubhra को चालू रखने दो. Shubhra को. है ना बेटा? So let us learn one by one about all these three. So before we learn all these three, we all know different states of matter. What are the three states of matter? Shubhra? सॉलिड लिक्विड गैस. Yes, solid, liquid, gas. Now the question comes, why something is solid, why something is liquid, why something is gas? Or even one material, say water. Water is liquid. But when we put water in the deep freezer, it becomes ice, which is solid. When we heat water, it becomes water vapor or steam, it becomes gaseous form. So why the state of matter changes, or what decides the states of matter? Temperature, Shubhra? No, because of temperature, heat, what changes takes place inside the matter so that its state changes? conduction of heat, conduction, No, beta, see, listen. Every conduction. matter, now listen carefully, beta. Every matter is made up of very, very small particles called atoms and molecules. ओके, हियर वी कैन कॉल पार्टिकल्स. सी, एक चौक का टुकड़ा लो, उसको खूब हथौड़े से मार मार के बारीक कर दो. व्हाट डू यू गेट? वेरी फाइन स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स ऑफ दैट चौक पाउडर. है ना बेटा? मिलेगा ना ऐसा? इनफैक्ट यस सर, एवरी मैटर जो भी देख रहे हो आप आसपास, ये सब का सब छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना होता है, राइट? उसको हम अभी कहेंगे पार्टिकल. ओके बेटा, इन हायर क्लास यू विल कॉल इट एटम्स. Right? So these particles are arranged. When the particles are arranged very close to each other, it is called solid. When the particles are little loosely packed, it is called liquid. When the particles are very loosely packed, so that one particle will go away from each other, that it becomes gas. Samjha raha beta? Chupra? यस सर, यस Suppose सर, a piece of wax is there.
एक कैंडल का वैक्स है, सिर्फ वैक्स है, व्हाट विल यू कॉल इट, सॉलिड लिक्विड और गैस? सॉलिड वैक्स का पीस है, सॉलिड बोलेंगे, ठीक है बेटा। क्यों सॉलिड? सर सॉलिड क्योंकि जो पार्टिकल ऑफ वैक्स है वो बहुत क्लोजली पैक्ड है, ठीक है बेटा। अब इसी वैक्स के टुकड़े को थोड़ा सा हीट देंगे तो जो पार्टिकल होंगे थोड़े लूज हो जाएंगे, थोड़े दूर दूर चले जाएंगे और इट विल बिकम लिक्विड। और गर्म करेंगे, पार्टिकल बिकम वेरी मच लूज एंड सम ऑफ इट स्टार्ट्स एस्केपिंग अवे, दैट बिकम्स वेपर ऑफ द वैक्स। गेटिंग माय पॉइंट बेटा? वी कैन कंपेयर इट लाइक दैट। सपोज वी ऑल आर इन अ क्लासरूम, ओके, ऑल द स्टूडेंट्स आर इन अ क्लासरूम एंड suppose the students are the particles of matter. Now what happens when there is no teacher in the class? What is the condition in the class? Tell me. Sorry. आप बच्चे क्लास में हो और क्लास में कोई टीचर नहीं है, शोर शराबा और सारे, एक बच्चा टेबल के पास, एक बच्चा बोर्ड के पास, एक बच्चा खिड़की के पास, एक कहीं और कहीं और कहीं और, होते हैं ऐसा? So this we can call gas. गैस के पार्टिकल ऐसे ही होते हैं, वो सब इधर से उधर घूमते रहते हैं, लेकिन अचानक से टीचर की आवाज आ जाए और कोई देख ले, सर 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 आ रहे हैं, सागर सर आ रहे हैं, व्हाट हैपेंस? जल्दी से जल्दी आप अपने प्लेस पे आ जाते हो, फिर भी कुछ इधर उधर घूमते ही रहते हो, तो दैट इज बिकम कॉल लिक्विड स्टेट में भी हो, और अचानक से प्रिंसिपल सर डायरेक्टर सर आ जाए क्लास में, तो क्या होगा? सारे बच्चे बिल्कुल एक जगह, बिल्कुल ही जरा ऐसा खाली वही प्लेस पर ही ऐसे से कर सकते हो, नहीं बेटा, राइट? इट इज कॉल्ड सॉलिड स्टेट। सो व्हाट हैपेंस इन सॉलिड, द पार्टिकल्स आर वेरी वेरी क्लोजली पैक्ड, बहुत पास पास होते हैं, इतने पास में होते हैं क्योंकि घूमने के लिए सिर्फ वाइब्रेट करते हैं ओनली, ओके बेटा। बट इन लिक्विड पार्टिकल्स आर लिटिल लूजली फ्री सो दैट दे कैन फ्लो। देखो पानी को गिरा दो ढलान पे तो नीचे चला जाता है, लेकिन सारा पानी जाए उधर ही जाएगा, जाएगा नहीं तरफ बेटा, ऐसा नहीं होता है, ढलान की तरफ जा रहा है कुछ ऊपर चढ़ रहा है, उल्टा नहीं होता कभी, सारे एक साथ जाते हैं, तो उनमें लूज है लेकिन स्टिल दे फ्लो टुगेदर, और गैस के पार्टिकल्स मनमाना होते हैं, वो इधर उधर घूमते हैं। तो सॉलिड में ध्यान से देखिए, कंडक्शन इज द प्रोसेस बाय विच हीट इज ट्रांसफर्ड इन सॉलिड्स from the hotter end to the colder end, underline or note down beta, hai na, what is conduction? Conduction se transfer of heat kisme hota hai beta? Solid substance mein hoga, ye solid iron hai, hai na, uske ek end ko garam karenge to dusra end bhi garam ho jata hai kuch der ke baad, so by conduction. Ab ek activity hai, is activity ko aap kar sakte ho, dhyan se dekhna beta, hai na. Now let me come to a place where Google Meet. Yeah, there is that. Yes, beta. Now see, what can you see, Subhra? Sir, there is a whiteboard. Whiteboard. Okay. Now see this figure. Figure number one. I'm showing you. क्या करना आज बेटा, घर में करना आज, और आप छोटे छोटे वीडियो बना सकते हो, मुझे भेज सकते हो। क्या करना है, एक लॉन्ग आयरन का रॉड लेना, पतला सा तार हो तार भी चलेगा, है ना, या अल्मोनियम का वायर हो तो वो भी चलेगा, एक ऐसा लंबा वायर, आजकल आपके छाते होते हैं ना अम्ब्रेला, जो टूट जाता है तो उसके अंदर से भी ऐसा, है ना, फ्लैट या गोल कोई बात नहीं चलेगा। फिर क्या करो, पिंस ले लो, आलपिन को 1 2 3 4 4 5 6 बिछा दो, इसके ऊपर रख दो, एंड टेक कैंडल, बर्न द कैंडल, और वैक्स, पिघला हुआ वैक्स को थोड़ा थोड़ा यहाँ पे गिरा दो, तो क्या होगा, फिर थोड़ी देर बाद सूखने दो तो ये सारे चिपक जाएंगे, गॉट इट बेटा शुभ्रा? यस सर। दिस एक्टिविटी इज इन योर बुक आल्सो, आई विल शो यू द पेज, राइट? नाउ फिक्स इट इन बिटवीन टू बुक्स और टू ब्रिक्स, दो ईंट में या दो किताब से इसको फंसा दो, तो इस तरह से लंबा अटक जाएगा। एंड नाउ स्टार्ट हीटिंग दिस एंड बाय अ बर्निंग कैंडल, यहाँ पे गर्म करना शुरू करो, एंड वेट फॉर सम टाइम, व्हाट विल यू ऑब्जर्व? धीरे धीरे आप देख सकते पिंस वन बाय वन स्टार्ट्स फॉलिंग डाउन, लेकिन ऐसा नहीं होगा, पहले ये गिरेगा बाद में ये गिरेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल दिस पिन विल फॉल डाउन, देन दिस वन विल फॉल डाउन, देन दिस वन,
this one in this way. So what is happening? Heat is okay. Wax melt हो जा रहा है. Melt होने से free हो जा रहा है iron. So heat is traveling from hotter end to the colder end. But remember, the particles are not moving. Particles are at their own place. Only heat is transferred from one particle to another particle, and this way from this end to this end. Okay, beta. So in conduction, what happens? Heat is transferred from the hotter end to the colder end, but particles of the medium do not move. And now see, coming to the classroom situation. Okay, beta. Shubhra, can you hear me? Yes, sir. What is there on my screen? Conduction. And there is an activity. Okay, beta. Now see, I'm telling you. Suppose you all are seated in a row. एक रो में एक के पीछे एक बच्चे बैठे हुए हैं, ठीक है? And I am having a piece of chalk in my hand. इस चॉक को मान लो हीट है. सबसे पहले मैंने जो पहला बच्चा बैठा रो में उसको दिया. उसने अपनी जगह नहीं छोड़ी, वहीं से दूसरे बच्चे को दे दिया, पीछे वाले को. पीछे वाले ने अपने पीछे वाले को दे दिया. इस तरह से करते करते चॉक का टुकड़ा कहाँ चला गया? एट द बैक, पीछे वाले बेंच के पास चला गया. So how has the heat transferred here? From particle to particle. But was the particle moving? No. So in this method, heat is transferred, but the particle does not move. Simply, it starts vibrating faster and transfer the heat energy to the next particle to next particle. इस तरह अपने neighboring particle को transfer करता रहता है. वो पार्टिकल वहीं का वहीं रहता है, सिर्फ अपने जगह पर तेज से वाइब्रेट करता है. एंड हीट इज ट्रांसफर फ्रॉम हॉटर एंड टू द कोल्डर एंड, वहां तक पहुंच जाता है. ठीक है बेटा? कंडक्शन, कंडक्शन टेक्स प्लेस इन सॉलिड, बट एक एक्सेप्शन है बेटा. कोई बताएगा मुझे? मर्क्यूरी. मर्क्यूरी इज लिक्विड. मर्क्यूरी जो होता है लिक्विड स्टेट में होता है, लेकिन उसमें भी कंडक्शन ही होता है. ओके, बिकॉज इट इज अ मेटल. ठीक है बेटा? कंडक्शन, ट्रांसफर ऑफ हीट थ्रू डायरेक्ट कॉन्टैक्ट. अब व्हेन टू बॉडीज आर केप्ट इन द कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर, मान लो दो है ना आपके पास. अगेन आई एम टू कम टू कैनवास एंड लेट मी टेक न्यू ड्रॉइंग. Now see बेटा, देखना ध्यान से. Suppose it's an iron sphere having a stand and its temperature is 30 degrees Celsius. Okay, and there is one more iron sphere, है ना? फिर इसका temperature है 50 degrees Celsius. Now if we touch both together, इसको इसके पास लाकर हम यहाँ पर टच कर दें, टचिंग ईच अदर, टचिंग करा दें. इसका है 50 डिग्री सेल्सियस. ओके बेटा, सो व्हाट विल हैपन, इसको मिटा देते हैं, है ना? शुभ्रा, यस सर, व्हाट विल हैपन? वो जो ज्यादा वाला उससे छोटे वाले में चला जाए. हाँ, ये जो ज्यादा वाला है फ्रॉम, मान लो इसका नाम दे दें बी, इसका नाम दे दें ए. सो हीट फ्रॉम बी विल स्टार्ट ट्रांसफरिंग टू ए, तब तक जाएगा जब तक दोनों का टेम्परेचर बराबर नहीं आ जाएगा. तो क्या हो सकता है, मान लो ये 10 डिग्री लूज कर दे, ये 10 डिग्री गेन कर ले, तो 30 प्लस 10 कितना हो जाएगा? 40. और इसने 10 डिग्री लूज किया, 50 माइनस 10 40. So 40 डिग्री पर आकर क्या हो जाएगा? ट्रांसफर ऑफ हीट रुक जाएगा फिर, है ना? ना तो ए से बी में जाएगा, ना बी से ए में जाएगा. हाँ, दोनों सराउंडिंग में लूज करेंगे, दैट डजंट मैटर, बट ए और बी में नहीं होने लगेगा फिर. तो देख रहे बेटा, तो कंडक्शन अगर दो ऑब्जेक्ट के बीच में हो रहा है, देन टू कंडीशन इज एसेंशियल. नोट डाउन कर लो बेटा. फर्स्ट थिंग दैट द टू बॉडी शुड हैव डिफरेंस इन द टेम्परेचर and they must be in contact. दोनों को contact में होना चाहिए. Okay?
कंडक्शन अकर्स एनी टाइम ऑब्जेक्ट्स एट डिफरेंट टेम्परेचर्स आर टचिंग ईच अदर. नोट डाउन दिस वेरी इंपॉर्टेंट. दो पॉइंट है बेटा, टचिंग ईच अदर एंड देयर शुड बी डिफरेंस इन टेम्परेचर. ठीक है बेटा. ऐसे ही मान लो आपके पास कोल्ड वाटर है, ओके okay? एक बकेट है, बकेट में कोल्ड वाटर है, इसका टेम्परेचर है 30 डिग्री सेल्सियस, और आपने उसमें एक हॉट आयरन बॉल डाल दिया, इसका टेम्परेचर था 50 डिग्री सेल्सियस, देन व्हाट विल हैपन? विल द टेम्परेचर ऑफ वाटर राइज? शुभ्रा, राइज करेगा, है ना, क्योंकि कॉन्टेक्ट में आ गया. आयरन बॉल जो था 50 डिग्री है, इट विल लूज द हीट एंड वाटर विल गेन द हीट एंड टिल द ट्रांसफर ऑफ हीट विल टेक प्लेस अनलेस अनटिल बोथ आर एट द सेम टेम्परेचर. सो मे बी एट 40 डिग्री सेल्सियस देन द ट्रांसफर ऑफ हीट विल नॉट टेक प्लेस. एज लॉन्ग एज द ऑब्जेक्ट्स आर इन कॉन्टैक्ट, ट्रांसफर ऑफ हीट विल कंटिन्यू अनटिल द टेम्परेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट इज द सेम. ठीक है बेटा. एग्जाम्पल, if you leave a metal spoon in a pan of soup that you are heating on the stove, what happens? It may burn your fingers. The spoon is in direct contact with the hot soup and heat is transferred to the spoon. hai na, isliye kya karte hain hum yahan par, spoon ke handle mein kya laga rakhte hain? wood ya plastic. ha, wood ya plastic, because wood or plastic is a bad insulator of heat or insulator. ओके बेटा, सो बेस्ड ऑन कंडक्शन देयर आर टू टाइप ऑफ सब्सटेंसेस. सम सब्सटेंसेस आर मटेरियल्स अलाउ हीट टू पास थ्रू देम एंड सम डोंट. सो मटेरियल्स व्हिच अलाउ हीट टू पास थ्रू देम आर कॉल्ड कंडक्टर्स, लाइक आयरन, एल्युमिनियम, कॉपर. ऑल मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स, वेयर एज मटेरियल्स which do not allow heat to pass through them are called insulators or bad conductors or poor conductors of heat. Example, wood, plastic, glass, rubber, air, water, etc. Understood beta? Shubhra? Yes sir. Anybody any question? I think no. Okay beta? कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स, एंड दोनों का अपना अपना यूज है ना बेटा. अगर हमें देखना, आप जो आपके पास घर में अवन होता है, अवन में अगर आप कोई पॉट को डालने जा रहे हो तो क्या करते हो, आप एक ग्लव्स पहन लेते हो हाथ में, फिर पॉट को पकड़कर अंदर डालते हो. ग्लव्स कैसा होता है बना हुआ? इंसुलेटर का बना होता है ना बेटा, राइट. अब आपने देखा होगा कभी गर्मियों के दिनों में शिकंजी या शरबत बनाकर बेचते हैं रोड के किनारे ठेले के ऊपर में, देखा है जैनुल? है ना बेटा जैनुल, आर यू हियर? यस सर. शुभ्रा? यस सर. हाँ बेटा, हाँ जैनुल, आपने देखा होगा रोड की गर्मी के दिनों में लोग शरबत बनाकर बेचते हैं ठेले पर, गुना वगैरह में, रावगढ़ वगैरह में. यस सर. शिकंजी बोलते हैं उसको, बर्फ की शिकंजी बना के बेचते हैं वो. तो जो आइस आइस वो रखते हैं ना अपने पास, कम है नेटवर्क थोड़ा. तो शिकंजी वो आइस कहाँ रखते हैं, वो आइस को किसमें छुपा कर रखते हैं वो सर? एक फ्रिज जैसा होता है उसमें. हाँ, एक बॉक्स होता है, बॉक्स के अंदर की ठंडक, बॉक्स के अंदर फोम लगा होता है, थर्माकोल जैसा बॉक्स होता है. वेरी गुड, थर्मोकोल का बॉक्स में रखते हैं. थर्मोकोल इज अ इंसुलेटर होता है बेटा, तो उसके थ्रू हीट अंदर नहीं जाती, अंदर की हीट बाहर नहीं आती, और आइस हमारा सेफ रहता है. और जिनके पास पैसे कम है तो जूट के बैग में उसको रैप करके रखते हैं. जूट इज एन ऑल्सो इंसुलेटर. ठीक है बेटा, इस तरह से यूज करते हैं हम. अच्छा, हम खाना बनाने के लिए लकड़ी के बर्तन में खाना बना सकते हैं क्या? नो सर. नहीं, हीट ही नहीं जाएगा उसके अंदर से, तो खाना पकेगा ही नहीं हमारा, और जल भी जाएगा. नहीं, अब ये कंडक्शन का कई सारे मजेदार एक्सपेरिमेंट हैं कंडक्शन के ऊपर में, है ना बेटा. जैसे ध्यान से मगर करना, आप एक कॉइन लेना, है ना, 2 रुपए का, 1 रुपए का या 5 रुपए कॉइन लेना, और उसको एक कपड़े में
कोई ऐसे छोटा कपड़े लेना, कपड़े के अंदर कॉइन को रख के और अच्छे से मोड़ करके अच्छे से कॉइन उसमें अंदर आ जाए, खूब अच्छे से मोड़ लेना। अब कॉइन के बीच वाला पोर्शन में कपड़े को कैंडल में जलाने की कोशिश करना और निकालना बाहर। अब देखना वेदर द योर क्लॉथ बर्न्स और नॉट, और फिर कॉइन को खोल के देखना इज इट हॉट और नॉट, व्हाट विल हैपन शुभ्रा? कॉइन गरम हो जाएगा, कॉइन गरम हो जाएगा और आपका कपड़ा मैजिक जलेगा ही नहीं। उतनी देर में अगर बिना कॉइन के करोगे ना तो कपड़ा तुरंत आग लग जाएगा। इवन पेपर के साथ भी कर सकते हो, कागज में लपेट के कॉइन को, बट बी केयरफुल बेटा। मैंने पहले भी कहा है व्हेनेवर वी आर वर्किंग विद फ्लेम और हीट बी केयरफुल, है ना? इफ पॉसिबल डू इन द प्रेजेंस ऑफ योर पेरेंट्स। ठीक है, समझाया कैसे करना है? करोगे आज? यस सर। हाँ बेटा, ऐसे ही अगर कोई लोहे की रॉड हो या एल्युमिनियम का पाइप हो या लोहे का पाइप घर में पड़ा हो, उसके ऊपर पेपर को अच्छे से ऐसे ऐसे कर लपेट दो, खूब अच्छे से, गैप नहीं होना चाहिए बीच में, एयर गैप नहीं होना चाहिए। और उसके बाद उसको कैंडल के फ्लेम में ले आ गए, थोड़ी देर रख लिया, फिर बाहर निकालो, देखो डस द पेपर बर्न। लेकिन उसी पेपर को पाइप से खोल के ऐसे ले जाओ फ्लेम में एंड सी वेदर इट बर्न्स और नॉट, व्हाट विल हैपन? वो जब उसमें मेटल नहीं होगा तब जल जाएगा। हाँ, मेटल अगर नहीं होगा तो जल जाएगा, मेटल में लपेटने से क्या हो जाएगा, वो नहीं जलेगा। हीट कौन ले लेगा? मेटल। मेटल बाय व्हिच प्रोसेस? कंडक्शन। कंडक्शन, गुड, यस, बाय कंडक्शन। मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट, सो इट विल टेक द हीट। पेपर को हीट जलने के लिए थोड़ी सी हीट चाहिए, हर चीज को जलने के लिए बेटा। द मिनिमम टेम्परेचर एट विच अ मटेरियल कैचेज फायर इज कॉल्ड इग्निशन टेम्परेचर, है ना? आपने ऐसे भी किया होगा, कैंडल जला लो, अपने उंगली को जल्दी से फ्लेम में क्रॉस कराओ तो आपकी उंगली नहीं जलती है, लेकिन अगर आप हल्के से रुकने की कोशिश करो फिर जलती है। ऐसे किया कभी आपने? सर पिछली बार एग्जीबिशन में किया था। हाँ, तो जब हम जल्दी जल्दी से ऐसे करते हैं तो क्यों नहीं जलता? क्योंकि इसको जलने के लिए जितना टेम्परेचर चाहिए वो नहीं मिल पाता है, वो हेल्दी हम बदल लेते हैं। लेकिन अगर हम रुक जाते हैं तो फिर ये हमारा उंगली जलने लगती है, इसको बोलते हैं इग्निशन टेम्परेचर बेटा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, द पेपर डज नॉट गेट इट्स इग्निशन टेम्परेचर फॉर बर्निंग बिकॉज द टेम्परेचर इज द हीट इज एब्जॉर्ब्ड बाय द आयरन मेटल बाय कंडक्शन। ओके बेटा, नाउ शैल वी मूव टू अनदर मोड ऑफ ट्रांसफर ऑफ हीट विच इज कन्वेक्शन। ठीक है बेटा, तो क्या याद रखोगे, कंडक्शन से ट्रांसफर ऑफ हीट किसमें होता है? हॉटर से सॉलिड में। कंडक्शन से कंडक्शन टेक्स प्लेस इन सॉलिड एंड ओनली वन एक्सेप्शन, टेल मी, मर्क्यूरी विच इज लिक्विड, बट इट्स अ लिक्विड मेटल एंड ऑल मेटल्स आर गुड कंडक्टर्स ऑफ हीट, दैट्स व्हाई मर्क्यूरी बीइंग लिक्विड आल्सो इट इज अ गुड कंडक्टर ऑफ हीट। सो only one liquid which conducts heat is mercury, mercury, otherwise in liquids and gases transfer of heat takes place by convection। ठीक है बेटा, convection is the process by which heat is transferred in liquids and gases from the hotter part to the colder part, note down। ठीक है बेटा, तो सॉलिड तो गर्म होते हैं किससे, कंडक्शन से, लेकिन लिक्विड आप पानी बर्तन में लेकर चूल्हे पर चढ़ा देते हो, फिर थोड़ी देर बाद में पहले पानी थोड़ा गर्म होता है, फिर धीरे धीरे पूरा पानी गर्म हो जाता है, होता है ना? तो इसमें ट्रांसफर ऑफ हीट कैसे हो रहा है, बाय कन्वेक्शन। इधर गैस में भी बाय कन्वेक्शन होता है बेटा, राइट? अब देखो आप एक्टिविटी कर सकते हो, एक कोई भी कंटेनर लेना, कटोरी में बड़ा सा कटोरी में पानी थोड़ा देकर गर्म करना शुरू करना और इसमें थोड़ा सा सॉ डस्ट लकड़ी का बुरादा हो तो डाल देना या चाय की पत्ती डाल देना, थोड़ा कलर हो जाएगा। और ध्यान से देखना जब ये बॉईल करने लगेगा तो चाय की पत्ती नीचे से ऊपर आएगी, ऐसे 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 करते हैं, देखा है कभी चाय उबलते हुए? देखा है बेटा शुभ्रा? Yes, चाय जब खोलेगी तो चाय की जो चाय की पत्ती होती है वो नीचे से आएगी, ऊपर आएगी, फिर नीचे जाएगी, ऐसे है ना, इस तरह से, है ना, इस तरह से फिगर दिख रहा है, इस तरह से। एक्चुअली व्हाट हैपेंस व्हेन वी स्टार्ट हीटिंग, ध्यान देखना, तो यहाँ का जो वाटर का पार्टिकल है वो गर्म होता है और गर्म होने के बाद वो हल्का हो जाता है बेटा और अपनी जगह छोड़ देता है,
और फिर वो हल्के होकर ऊपर चला जाता है और फिर उसकी जगह लेने के लिए ठंडा पानी का पार्टिकल यहाँ आता है, फिर वो भी गर्म होकर ऊपर चला जाता है। इस तरह से धीरे धीरे पूरा पानी गर्म होता है, हीट पूरे पानी गर्म करता है। तो कंडक्शन में क्या हो रहा था, जो पार्टिकल था वो मूव नहीं कर रहा था, याद आया आपको? यस सर। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, सारे बच्चे लाइन से बैठे हुए हैं और मैंने एक चौक का टुकड़ा दिया एक बच्चे को, इसने उठ करके अपनी पोजिशन चेंज कर दूसरे को दे दिया, उठ करके जाकर चौक को दिया, दूसरे ने उठ के तीसरे को दिया, इस तरह से वो खुद मूव करके और हीट को ट्रांसफर कर रहा है। And this is called convection. ठीक है बेटा? The mode of transfer of heat in which heat is transferred into liquids and gases by movement of its particle itself. The particle of the medium, पानी होगा तो पानी medium हो जाएगा, gas है तो gas medium हो जाएगा, itself carry heat from hotter portion to the colder portion. और आप देख सकते हो ये जो प्रोसेस हो रहा है गर्म होने का, इट इज कॉल्ड कन्वेक्शन, कन्वेक्शनल करंट बोलते हैं एक्चुअली इसमें, है ना बेटा? आप ये तो आपने लिक्विड में देखा, लैब में आओगे तो हम एक पोटेशियम परमैंगनेट होता है, लाल दवा होती है, जरा सा डाल देंगे यहाँ पर, जैसे ही गर्म करना शुरू करेंगे पूरा पानी यूनिफॉर्मली गर्म हो जाएगा आपका। ठीक है बेटा? सो हीट यहाँ पे जो हॉट वाटर है वो लाइट होता है, इट विल कम अप, एंड कोल्ड वाटर इज हैवियर, इट सिंक्स डाउन। ठीक है, तो आज एक और एक्टिविटी बता रहा हूँ, इसको करना, फिर हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे ही। ध्यान से देखना बेटा, कहाँ गया मेरा फिगर, या ध्यान से देखो। आप आज घर में क्या करना, सबके घर में दो कांच का गिलास होगा, मिलेगा शुभ्रा? यस सर। है ना, दो कांच का गिलास देना बेटा, दो कांच का ग्लास देना, एक जैसा होना चाहिए, माउथ माउथ जुड़ना चाहिए उसका। ठीक है, अब क्या करना, एक में वार्म वाटर लेना, क्या लेना, वार्म वाटर, गर्म पानी लेना, गर्म पानी लेकर के थोड़ा सा कलर मिला देना उसमें, जो भी कलर घर में हो, नहीं मिले तो अपना स्केच पेन का कलर थोड़ा सा घोल देना उसमें। ठीक है बेटा, कर लोगे? यस सर। उसके बाद दूसरे में क्या करना, ठंडा पानी लेना, ठंडा पानी लेना दूसरे में, और यहाँ पर एक शीट ऑफ पेपर, थोड़ा हार्ड शीट हो, है ना, या प्लास्टिक का टुकड़ा हो, उससे कवर करके इसको उल्टा कर देना, और उल्टा कर करके कोल्ड वाटर वाले को इसके ऊपर बिठा देना, यहाँ पर दिख रहा है फिगर सबको? यस सर। ऐसे करके छोड़ देना, अब धीरे से धीरे धीरे करके थोड़ा सा खिसका देना इसको इधर, ठीक है बेटा, ताकि गैप बन जाए बीच में, और आप देखो व्हाट विल हैपन, कैन यू गेस? गरम पानी ऊपर आ जाएगा, गरम पानी में कलर मिला हुआ था, तो क्या होगा धीरे धीरे, ये वाला वही कलर हो जाएगा पूरा। यहाँ से गरम पानी जो है बिकॉज ऑफ कन्वेक्शन राइज करेगा, और यहाँ से ठंडा पानी नीचे आएगा, इस तरह से कन्वेक्शनल करंट सेट हो जाएगा, और पूरा का पूरा पानी आप देखोगे तो गर्म हो जाएगा और कलरफुल हो जाएगा आपका। लेकिन इसी को उल्टा करो बेटा, आप डू इट अपोजिट करोगे, अब क्या करना, जो नीचे वाला ग्लास था इसमें लेना ठंडा पानी, क्या लोगे? ठंडा पानी, ठंडा पानी, और इसमें मिला दो कलर मिला दो, ठीक है, और दूसरे वाले ग्लास में गर्म पानी लो, और इसमें कलर नहीं मिलाना है, कवर करो इसको, और इसको फिर उठाकर लाके इसके ऊपर रख दो एंड रिमूव इट। आप देखोगे कि जो कलर वाटर है इट इज नॉट राइजिंग, बहुत लंबे समय तक आप देखोगे इट विल रिमेन सेम। इसका मतलब क्या हुआ, क्योंकि नीचे ठंडा पानी था, ठंडा पानी खुद हैवियर होता है और गर्म पानी लाइटर होता है, तो पार्टिकल्स ऑफ मीडियम मूव ही नहीं करेंगे। तो अगर आप स्नान कर रहे हो, ठीक है, और आप पानी को मिलाना नहीं चाहते मग से, तो सबसे पहले क्या लोगे, ठंडा पानी लोगे या गर्म पानी लोगे, नीचे बाल्टी में इसमें कौन सा पानी मिलाओगे, ठंडे पानी में गर्म पानी या गरम पानी में ठंडा पानी मिलाओगे? गरम में ठंडा मिलाएंगे, गरम पानी ले लेंगे हम, और ठंडा पानी जैसे मिलाएंगे कोल्ड वाटर इज हैवियर, इट विल सिंक डाउन, और कन्वेंशनल करंट शुरू हो जाएगा, धीरे धीरे यूनिफॉर्मली पूरा पानी गर्म हो जाएगा।
लेकिन अगर आपने ठंडा पानी पहले से लिया है और बहुत धीरे धीरे गर्म पानी डालो तो गर्म पानी ऊपर नहीं रह जाएगा, लेयर बना लेगा, और जैसे ही मग डाल के आप नहाओगे कौन सा पानी सिर पे आएगा? गर्म पानी ठंडा। आएगा। अरे ऊपर गर्म पानी के लिए ऊपर रह जाएगा बेटा, कन्वेक्शन तो हुआ ही नहीं, नीचे गए नहीं वो, है ना? अगर आपने ठंडा पानी नीचे लिया है और गर्म पानी धीरे धीरे ऊपर डाला है तो गर्म पानी ही रह जाएगा और वो गर्म पानी सिर पे आएगा सीधा आपको। लेकिन अगर आपने गर्म पानी पहले लिया है, ठंडा पानी बाद में डाला है, तो ठंडा पानी खुद नीचे जाकर यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाएगा और फिर आपको एक ल्यूक वार्म टेम्परेचर मिलेगा। तो विल यू डू दिस? यस सर। हाँ, करके देखना बेटा। और यू कैन मेक अ स्मॉल वीडियो व्हाइल डूइंग दिस, है ना? पर्टिकुलरली नीचे गर्म पानी वाला कलर मिला के करना एंड गिव ऑन गो ऑन गिविंग द कमेंट्री ऑल्सो इन शॉर्ट, है ना? पहले कर लो फिर बाद में रिकॉर्ड करना, एक बार चीज पहले कर लो फिर रिकॉर्ड करना इसको। एंड यू कैन सेंड मी ऑन माई पर्सनल व्हाट्सएप, ठीक है बेटा? दो बोथ एक्टिविटी, दिस वन ऑल्सो, दिस वन ऑल्सो। वन मोर लेट मी टेल यू, ओके बेटा? एक और बता रहा हूँ, करोगे? जल्दी यस बोलो। हाँ यस सर करेंगे। ओके बेटा, सो व्हाट डू यू डू? ये हमारा एग्जांपल अभी तक तो लिक्विड में दिखा रहे थे ना ये आपको, अब गैस में दिखा रहे हैं आपको। गैस में आप क्या करना, एक शीट ऑफ पेपर के ऊपर में एक्टिविटी तुम्हारे बुक में भी, बुक ही दिखाते हैं इसको, फिर मैं दूसरा बता दूंगा आपको, है ना बेटा? मैं दूसरा बता दूंगा फिर आपको, वो पहले बुक वाला दिखा देते हैं आपको, बुक वाला दिखाते हैं। हाँ, यू विल एंजॉय अ लॉट करोगे तो, डराना मत किसी को और को भाई। ये देखो ध्यान से, बुक आपका बुक है, ऑल ऑफ यू आर हैविंग द बुक, देन ओपन योर बुक एट द लास्ट देयर आफ्टर द एक्सरसाइजेज, टेक आउट आफ्टर द एक्सरसाइजेज या एक्टिविटीज एंड प्रोजेक्ट्स, मिला एक्सटेंडेड लर्निंग, मिला आपको ये वाला नंबर फोर। शुभ्रा कैन यू सी, यस सर। टेक अ शीट ऑफ पेपर, उस पे ऐसा ड्राइंग बना लेना पेंसिल से, ऐसे स्पाइरल में ड्राइंग बना लेना इस तरह से करके, और फिर लाइन पे कट करते चले जाना। कट करने के बाद खोलोगे ना तो पेपर ऐसा खुल जाएगा। देखो इसको कोई अंधेरा कमरा हो, हल्का सा अंधेरा, ज्यादा नहीं, थोड़ी लाइट हो चलेगा, इसको एक धागे से बांध के लटका दो कहीं से भी, कोई स्टैंड से, चेयर में या कहीं लटका रहने दो, और नीचे एक कैंडल जला दो। बस ध्यान रखना कि टच नहीं करे इसका फ्लेम, नहीं तो जल जाएगा पेपर। थोड़ा दूर ही रखना और थोड़ी देर छोड़ दो आप, और कमरे को ज्यादा हवा कमरे में मत आने दो, थोड़ा सा। थोड़ी देर में आप देखोगे यहाँ पर सांप ये समूह बना देना, ये पूरा स्नेक की तरह ऐसे से घूमने लगेगा, पता है क्यों? बिकॉज नो सर। ऑफ कन्वेक्शन बेटा। व्हाट विल हैपन, कोल्ड एयर विल कन्वर्ज एंड इट विल बिकम्स वार्म एंड स्टार्ट राइजिंग अप, और जब ऊपर जाएगा तो क्या करेगा, इसको हिलाएगा वो, है ना? कन्वेक्शन की वजह से, ठीक है? करके देखना इसको। दूसरा, आप घर में कोई कैंडल जला लो। हीट में हाँ बेटा, जब गर्म करना शुरू करोगे तब जाके ऐसा होने लगेगा, सांप की तरह घूमने लगेगा, कोई आदमी डर जाएगा अचानक से कमरे में आएगा तो। सर, हाँ बेटा, सर आपने कल एटीपी बताई थी, पेज नंबर कितना है? पेज नंबर, पेज हाँ नंबर लेट मी टेल यू, या पेज नंबर इज 48, 48, 48, ओके। नंबर फोर, फोर नंबर, नंबर फोर। एक और करना बेटा एक्टिविटी, बेटा सभी लोग कर सकते हैं। टेक अ कैंडल, और कैंडल को जला के आप इस तरह से हाथ को एक ऐसे पास में रखो, एक ऊपर रखो, है ना? बराबर दूरी पर, ये भी बराबर दूरी पर, ये बराबर दूरी पर है। सो विच हैंड विल फील क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। हाँ बेटा, पढ़ाने दो ना, अभी पढ़ाने के बाद बोलो बेटा। शुभ्रा, यस सर। विच हैंड विल फील मच हॉटर, दिस वन और दिस वन? बोथ आर ऊपर एट द सेम डिस्टेंस पर है, वो जितना दूर ऊपर है उतना ही दूर इस तरफ है, साइड में है। ऊपर वाला विच विल फील ऊपर वाला, क्योंकि साइड से ठंडी हवा आएगी और वो गर्म होकर के ऊपर जाएगी, है ना? कोल्ड एयर इज हेवियर, इट सिंक्स डाउन, वार्म एयर इज लाइटर, इट गोज अप। सो हीट लेके ऊपर जाएगा और इस हाथ को ऐसा लगेगा बहुत जोर से गर्म फील होगा। ध्यान से करना बेटा, ज्यादा गर्म नहीं, हटा लेना, करके देखना आप।
बराबर दूरी रखना है ना, ये कैंडल जल रही है तो जितना दूर ये है उतना ही दूरी पर ऊपर रखना हाथ, अब देखना कौन से हाथ को ज्यादा गर्मी लग रही है ना। एंड दिस वन एक्टिविटी देखो दिया है, पोटेशियम डाल के गर्म कर रहा है ना, तो पानी धीरे धीरे पूरा पानी गर्म हो रहा है, ये कन्वेक्शन करंट शुरू हो गया आपका है ना। और एक एक्टिविटी जो बुक में नहीं हो मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देखना, आपके घर में कोई शू बॉक्स होगा, जूते का डब्बा होगा है, रहता है ना, वो ले सकते हो राइट। और उस शू बॉक्स में क्या करो, ध्यान से इसमें दो होल बना दो, एक होल यहाँ पर एक होल यहाँ पर, ठीक है बेटा, दो होल बना करके, और इसमें अगर मिल सके तो इस तरह की, छोटा बनाना या बड़ा, छोटे छोटे, बहुत बड़ा नहीं, छोटे छोटे हॉल, इतना बड़ा है ना, इतना बड़ा हॉल बना देना उसमें, ठीक है बेटा। और इसमें क्या करना, एक ग्लास की चिमनी आती है इस तरह का है ना, वो चिमनी लगा देना दोनों में है ना, ग्लास की चिमनी आती है, नहीं मिले ग्लास चिमनी तो पेपर का ऐसा बना के लगा देना, पेपर का बना के लगा देना, ठीक है बेटा। अब इसमें डब्बे में चारों तरफ सील कर देना, कहीं से हवा जाने जगह नहीं होनी चाहिए, और यहाँ से छोटा सा जगह खोल करके यहाँ पर एक एक होल के नीचे एक कैंडल जला देना, पर ध्यान से जलाना कि पेपर ना जलने लगे, उतना बड़ा कैंडल लेना, जला करके कैंडल यहाँ पर छोड़ देना एक के होल के पास में, और फिर उस विंडो को बंद कर देना, ठीक है, अच्छे से सेलोटेप लगा देना, पूरा बिल्कुल ही बंद होना चाहिए। अब क्या करना, आप यहाँ पे इस वाले जिसके नीचे कैंडल नहीं जल रहा है, यहाँ पर एक अगरबत्ती आपके घर में होगी, अगरबत्ती को जला करके धुआं निकलेगा, धुआं ऊपर जाता है अगरबत्ती का, बोलो पूरा स्मोक गोज अपवर्ड। अब उस अगरबत्ती को जला के इसके पास लाओगे ना, यू विल बी अमेज्ड, द स्मोक विल गो डाउनवर्ड, पूरा धुआं नीचे जाएगा, इधर आएगा, धीरे धीरे इधर आएगा और इससे बाहर निकलने लगेगा। सो इसका नाम क्या देते हैं, स्मोक गोज डाउनवर्ड, धुआं तो ऊपर जाता है ना, हमने एक कविता पढ़ी थी छोटे क्लास में, जब थे आपके क्लास में थे, तो सीखो नाम था कविता का, सीखो, फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, झुकी हुई डाली से सीखो, तुम सीखो शीश झुकाना, और धुएं से सीखो हरदम ऊंचे को ही चढ़ना। धुआं देखो कहाँ जाता है, ऊपर ऊपर जाता है, ऊंचाई पर चढ़ता है, यहाँ पर धुआं उल्टा होगा, नीचे जाएगा और यहाँ से बाहर निकलेगा, इसको बनाना अच्छे से बेटा, बस ध्यान रखना कि और कहीं गैप नहीं होना चाहिए, एयर कहीं इंटर ना करे। तो व्हाट इज हैपनिंग एक्चुअली, आपने कैंडल जलाया यहाँ पर, तो यहाँ से ठंडी हवा अंदर जा रही है, एंड दैट एयर बिकम्स वार्म एंड स्टार्ट्स गोइंग आउट फ्रॉम दिस वन, सो देयर इज अ कन्वेक्शन करंट, और आपने स्मोक अगरबत्ती जला के लाया तो उसका भी धुआं ये खींच लेगा अंदर और यहाँ से यहाँ बाहर निकलेगा, ठीक है बेटा। सो टुडे वी डिस्कस टू थिंग्स, अभी कन्वेक्शन में और पढ़ाना है, सी ब्रिज लैंड ब्रिज, ठीक है बेटा। आई एम स्टॉप द शेयरिंग एंड लेट मी कम टू माय मीट, हाउ कैन यू सी मी बेटा, यस सर, ओके, सो टाइम से 3:41, बट स्टिल वी हैव टू एक्सप्लेन मोर कन्वेक्शन, आप भी पढ़ के आना, विल आई टेल यू, आई शेयर यू मोर एक्टिविटीज ऑन द बेसिस ऑफ कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, एंड गो ऑन डूइंग दिस एक्टिविटी, एंड इफ पॉसिबल रिकॉर्ड देम in a small video, you can send me on my personal window, okay beta. So next, in the next class we'll learn about sea breeze, land breeze, which is based on convection, okay. So do the activity which I told you at your home today or whatever the time permits you till next class. So let's do shanti path, shanti path, okay, close your eyes. Shanti, shanti, shanti. Hi Ram. Hi Ram sir. Thank you. Thank you.